हेलो गाइस, राम राम मेरे सभी यूट्यूबर भाइयों के लिए। यह हमारी साइट चल रही है, 3rd फ्लोर पर चिनाई का काम हो रहा है। थोड़े दिनों में 3rd फ्लोर पर भी लेंटर पड़ जाएगा। वो वीडियो भी हम आपके सामने लेकर आएंगे। कल को वीडियो हम दिखाएंगे कितना हमारा काम रह गया लेंटर पर पहुंचने के लिए। ये हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, शेयर करें। राम राम।